हेलो फ्रेंड्स, क्या आपको ये पता है हमें जमाई क्यों आता है और जब हमें जमाई आता है तो हमारा मुंह खुल क्यों जाता है? नहीं जानते तो आज इस वीडियो में जान जाएंगे। तो दोस्तों, मैं आपको आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि जब हम कोई मेहनत का काम करते हैं, हार्ड वर्क करते हैं या फिर ऐसे ही घर पे खाली पीली बैठे रहते हैं तो हमारे शरीर में ऑक्सीजन की मात्रा कम रह जाती है और इसी ऑक्सीजन की कमी को किसी न किसी तरीके से पूरा किया जाना बहुत आवश्यक होता है। इसे सिर्फ लंबी सांसें लेकर ही पूरा किया जा सकता है और इसी प्रक्रिया को पूरा करने के लिए हमें जमाई आती है और इस दौरान हमारा मुंह खुल जाता है जिससे कि हम लंबी सांसें लेते हैं। तो दोस्तों, आप समझ ही गए होंगे कि हमें जमाई क्यों आती है और जमाई आने का कारण क्या है। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करिए। मिलते हैं अगली